टोयोटा ने न्यू हाइलक्स लॉन्च कर दी और ये पिकअप कम मोहल्ले की टोन ज्यादा लगती है। इसमें मिलता है 2.8 लीटर का डीजल इंजन, टॉर्क देता है इतना कि जरूरत पड़े तो क्रेटा और नेक्सॉन दोनों को एक साथ खींच ले। हर चीज है वे, साला सिस्टम मिल जाता। टोयोटा ने इस बार हाइलक्स का लुक काफी अपग्रेड किया है। फ्रंट ग्रिल और बम्पर रिडिजाइनेड किए गए हैं, जिससे ये पहले और भी ज्यादा अग्रेसिव और मस्कुलर लगती है। इंटीरियर में भी काफी काम हुआ है। टोयोटा ने कैबिन और भी ज्यादा प्रीमियम और मॉडर्न बना दिया है। ओवरऑल न्यू टोयोटा हाइलक्स अब पहले से भी ज्यादा प्रीमियम और पावरफुल बोल्ड लगती है।